इन पक्षियों की आवाज सुनकर तो आपके होश उड़ जाएंगे। रात में आपने इनकी आवाज सुन ली तो आपको नींद नहीं आएगी। नंबर 1, लाफिंग कूकाबुर्रा। इस पक्षी की आवाज कुछ ऐसी है। नंबर 2, लून बर्ड। इस पक्षी की आवाज कुछ ऐसी है। नंबर 3, सोयबिल बर्ड। इस पक्षी की आवाज कुछ ऐसी है जैसे कि AK-47 चल रही हो।